Hello everyone, welcome to my channel. Today I'll discuss about mechanical ventilation. Mechanical ventilation कौन? आज आम भेन्टिलेटर विषय पढ़ा जितेबाला पेसेंट ब्रीथ ठीक से कर न पारे अनेबल टू ब्रीथ एवं ऑक्सीजन सैचुरेशन मेंटेन कर न थाए तो आम से मेसीन द्वारा गिविंग ब्रीथ माने व्हेनेवर द पेसेंट इज अनेबल टू टेक ब्रीथ और मेंटेन द ऑक्सीजन सैचुरेशन ब्रीथ इज गिविंग बाय ए मेसीन कॉल्ड वेंटिलेटर। एबे हम देखिबा कौन कौन केस रे वेंटिलेटर रे पेसेंट रही थांती जेतेबेले किछि मेजर सर्जरी होता है कि जनरल एनेस्थेसिया पई रेस्पिरेशन सप्रेस हो जाता है सही केस रे आमे वेंटिलेटर रहिबा दरकार। सीवियर हेड इंजुरी रे ब्रीथ कंट्रोल हो न थाए लो पार्शियल ऑक्सीजन प्रेशर जोरा PaO2 जदि आमर बॉडी रे ऑक्सीजन कमी गले PCO2 बॉडी रे बढ़ी गले रेस्पिरेटरी एसिडोसिस हेले मल्टी सिस्टम ऑर्गन फेलियर हेले तापर हम देखिबा टाइप्स ऑफ वेंटिलेटर। फर्स्ट ला नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर तापर ला पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर। नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर एबे डेट रे एटा यूज हो न थाए तो नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर क्वेश्चन भी आसी थाए हमें जाने भी दरकार। नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेशन तीन टाइप रो थाए आयरन लंग तापर चेस्ट क्यूरास तापर न्यूमो रैप। नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर जोटा आम थाए पोलियो सर्वाइवर आम देखिबा एबे पोलियो सर्वाइवर तापर पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर प्रेशर साइकिल टाइम साइकिल वॉल्यूम साइकिल एबे आमे प्रैक्टिकली देखिबा। देखो आयरन लंग और ड्रिंकर रेस्पिरेटर टैंक एथेरे आमे देखिबा कि आयरन लंग ड्रिंकर एठार गोटे चैम्बर थाए चैम्बर रे नेगेटिव प्रेशर थाए एवं पेशेंट रो इंट्राथोरासिक प्रेशर कम होता है एवं जेतेबेले भी पेशेंट इंस्पायर करता है पेशेंट रो अल्वेओलाइल इंप्रूव होता है और कोलास अल्वेओलाइल ठीक हो जाता है बट यही केस रे पेशेंट निजे स्पॉन्टेनियस ब्रीथ करने को पड़ता है। तापर देखा चेस्ट क्यूरास टर्टोइस सेल एठारे पेशेंट घरे निजे ये डिवाइस चेस्ट रे लगाई कि घरे बसिकी ब्रीथ नहीं थाए है यही मेसीन एबे आउ यूज हो ना। ओके एबे ओनली पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन यूज होते तापर देखिए पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन। पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन कौन कि इन्फ्लेट द लंग्स बाय एक्सर्टिंग पॉजिटिव प्रेशर ऑन एयरवे माने मेसीन द्वारा प्रेशर देकी लंग्स को इन्फ्लेट कर जाता है। यही पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन देबा पई आइदर पेशेंट इनवासिव मोड रे थिबा दरकार और नॉन इनवासिव मोड रे थिबा दरकार। इनवासिव मोड रे कौन कि आम एंडोट्रैकियल ट्यूब और ट्रैकियोस्टोमी ट्यूब पेशेंट रे रही दरकार और नॉन इनवासिव है बाइपैप मोड। बाइपैप माने गोटे मास्क साहाय्य आम ऑक्सीजन आम दे परिबा ना नॉन इनवासिव मोड। देखो आम ओरोफारिंजियल एंडोट्रैकियल ट्यूब ओरोफारिंजियल एंडोट्रैकियल ट्यूब रे एठार आम माउथ रे इंसर्ट करा जाता है एटी ट्यूब तो तापर देखिबा आम नाजोफारिंजियल एंडोट्रैकियल ट्यूब नाजोफारिंजियल एंडोट्रैकियल ट्यूब आम को केस रे आम देताऊ कि जदि आम ओराली जदि माउथ रे किछि भी सर्जरी होता है तो सही केस रे आम नाजाल ले एंडोट्रैकियल ट्यूब इंसर्ट कर जाय थाए। ओके तापरे आम देखिबा ट्रैकियोस्टोमी ट्यूब। ट्रैकियोस्टोमी ट्यूब जितेबाला गोटे पेशेंट वेंटिलेटर 7 to 10 days हो जाता है तो सेतेबेले ट्रैकियोस्टोमी ट्यूब ट्रैकियोस्टोमी करिकी इंसर्ट करा जाता है और पेशेंट को वेंटिलेटर सपोर्ट दे जाता है। तापर आम देखिबा बाइपैप मोड जोटा कि नॉन इनवेसिव मोड मास्क द्वारा जोटा दि जाता है एठारे पेशेंट बॉडी किसी भी ट्यूब इंसर्ट कर न थाए से नॉन इनवेसिव मोड कहुए एठारे गोटे मास्क साहाय्य वेंटिलेटर कर जाता है।
तापर आम देखा कौन ना वेंटिलेटर मेसीन। वेंटिलेटर मेसीन कौन ये देख राइट साइड रे गोटे वेंटिलेटर अच्छी। वेंटिलेटर बेंड सॉकेट सहित कनेक्शन है देख एठारे आम डिटेल एबे देखिबा एबे केमिटी कनेक्शन होता है वेंटिलेटर बेंड सॉकेट सहित पेशेंट को। फास्ट देख वेंटिलेटर वेन सॉकेट एंड कनेक्शन। फास्ट है वेंटिलेटर रु एक नंबर देख वेंटिलेटर रु वेन सॉकेट देगी इंस्पिरेशन होता है। इंस्पिरेशन होता है एचएमई फिल्टर तापर लगी था। एचएमई फिल्टर है हीट एंड मॉइस्चर एक्सचेंजर फिल्टर। एचएमई फिल्टर होउची एयर ड्राई होता है तापर कैथेटर माउंट होगी इंस्पिरेशन होता है। तापर पेशेंट इंस्पिरेशन करिकी कैथेटर माउंट पर आम एचएमई फिल्टर देकी वेंटिलेटर वेन सॉकेट देकी एक्सपिरेशन ट्यूब द्वारा हेपा फिल्टर गोटे लगी था। हेपा फिल्टर कनेक्ट वेंटिलेटर सहित होता है। हेपा फिल्टर कनेक्ट कौन होता है ना कारण जदि भी पेशेंट इंस्पिरेशन होता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म वेंटिलेटर न आसापी हेपा फिल्टर लगी था। जितेबले अदर पेशेंट वेंटिलेटर यूज करता है वेंटिलेटर रे इन्फेक्शन न होगापी रिक्स न था तो से आम हेपा फिल्टर दि जाए। हेपा फिल्टर देले तो किसी भी आमर इन्स्पिरेशन ऑर्गन कि वेंटिलेटर जाई न था। तो ये दीटा फिल्टर यूज करता है गोटे है एचएमई फिल्टर गोटे है हेपा फिल्टर। तापर आम देखा एचएमई फिल्टर आउटा हेपा फिल्टर आम दीटा फिल्टर ये यूज करवा। एचएमई है हीट एंड मॉइस्चर एक्सचेंजर्स। हेपा है हाई एफिशिएंसी पार्टिकुलेट एयर और आरिस्टान्स। तापर आम नेक्स्ट देखा क्लोज सर्किट सक्शन कैथेटर। क्लोज सर्किट सक्शन कैथेटर केते यूज हुए ना जिते बड़े पेशेंट रो सिक्रेशन कंटिन्यूअस आसी थाए एवं कंटिन्यूअस सक्शन करा जाय थाए। यही केस रे क्लोज सर्किट सक्शन कैथेटर लगा जाय थाए जहाँ पाई बार बार ओपन करले इन्फेक्शन होता है एवं आल्वियोलाई कोलैप्स रु बंची जाए। कहीं पॉजिटिव प्रेशर दि जाए बार बार खोलिले आल्वियोलाई कोलैप्स हेबार चांस अधिक थाए सेटिफाई क्लोज सर्किट सक्शन कैथेटर यूज होता है। तापर हम देखा कॉमन सेटिंग ऑन वेंटिलेटर। आमर कौन कौन थाए कॉमन सेटिंग ये देख ग्राफ आसता है। फास्ट हम देखा मोड डॉक्टर पेशेंट रो कंडीशन देखिकी मोड दे थांती केते एफआई दरकार केते टाइटल वॉल्यूम रही थाए केते रेस्पिरेशन रेट रही थाए केते पीप रहा दरकार सीटा डॉक्टर सेटिंग करने ऑर्डर दे थांती। आमर टाइटल वॉल्यूम केमिटी आम जानिबा ना 10 to 15 ml पर kg बॉडी वेट अनुसार टाइटल वॉल्यूम दे जाता है। तापर देखा कॉमन सेटिंग ऑन वेंटिलेटर फास्ट मोड थाए मोड रेट FiO2 FiO2 आमर नॉर्मल एयर ऑक्सीजन 21% थाए। FiO2 डॉक्टर एडवाइस अनुसार 40 कि 50 कि 100 दि जाए। तापर टाइटल वॉल्यूम 10 to 15 ml पर kg बॉडी वेट अनुसार डॉक्टर एडवाइस करथांती। तापर पीप है पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर यही 5टा नॉर्मल सेटिंग होता है। तापर गोटे क्वेश्चन कि व्हाट इंस्पिरेटरी टू एक्सपिरेटरी रेशियो इज सेटिंग ऑन वेंटिलेटर यूजुअली आमे केते नॉर्मली सेटिंग रेशियो करता हो 1:3 सेकेंड करेक्ट आंसर 1 है इंस्पिरेटरी एक्सपिरेटरी 3। नेक्स्ट क्लास रे मोड ऑफ वेंटिलेशन डिस्कस करबा।